हाई एवरी वन, वेलकम टू आवर चैनल जहाँ पे होती है आपकी प्रिपरेशन 50% फास्टर. दिस इज़ अंजलि प्रताप एंड वी आर वंस अगेन इन आवर सेशन. वी आर गोइंग टू अंडरस्टैंड हाउ वेल द क्वेश्चंस आर गोइंग टू बी इन योर एग्जाम वेर यू पीपल आर टारगेटिंग यू IICL. सो द क्वेश्चंस बेसिकली वॉट वी आर गोइंग टू डिस्कस इन टुडे सेशन स्टूडेंट्स आर गोइंग टू बी इम्पॉर्टेंट फॉर योर जनरलिस्ट एज वेल एज द स्पेशलिस्ट ऑफिसर्स लेवल. Because the level of questions what we are going to expect here is somewhere around easy to moderate. Generally difficult questions थोड़े से कम ही आ रहे होते हैं. But yes, we might expect like 3 to 4 questions in that difficulty level. But right now our focus should be on the questions. First of all, let's brace ourselves, let's familiarize ourselves with the different pattern of questions students what we are going to see in the exam. तो ये जो series हम English की जो छोटी छोटी mock test यहाँ पर करने का सोचे हैं, we will try to do important and let's say similar pattern questions from your different topics, different जो chapters हैं आपकी English के. From that we are going to discuss the questions here. जैसे कि अगर हम आज की बात करें, so we are going to pick one of the short topic which is we all are aware ki questions to aane hi hai isse, and that is from error spotting question. To error spotting keh lo aap ya grammar oriented question keh lo, these are questions something jo hamesha se aaye hue hain aapke exam mein. So we'll try to understand first of all how to approach this question and what are the patterns in which we might expect this one. Theek hai, let's start with the direction first everyone. जल्दी से फटाफट पढ़ते हैं. क्वेश्चन हमें कह रहा है, अ सेंटेंस इज डिवाइडेड इनटू 5 पार्ट्स, नेमली ए बी सी डी एंड ई, इन विच वन ऑफ द पार्ट्स इज गिवन इन बोल्ड एंड इज ग्रामेटिकली एंड कंटेक्चुअली करेक्ट. फाइन, यू हैव टू आइडेंटिफाई विच फ्रैगमेंट अपार्ट फ्रॉम द बोल्ड वन, इसको छोड़कर और कौन सा पार्ट है जो करेक्ट है in terms of grammar and uses. So all of us are actually in this impression everyone ki question agar error spotting ka aaya hai matlab hame hamesha error hi spot karna hota hai. Always remember, it is always a wise idea to read the direction first. Kitna bhi zyada aapko confidence kyun na ho, kitne bhi sare questions aapne pehle se practice kyun na kar liye ho, please remember that aap hamesha direction padhiyega फिर अपने क्वेश्चन को अटेम्प्ट कीजिएगा. कि हो सकता है वो एरर स्पॉट नहीं करने के लिए कह रहा हो, आपको एरर फ्री पार्ट निकालने को बोल रहा हो. ओके, चलिए. सो विद दैट थिंग इन आवर माइंड, लेट्स स्टार्ट विद द वेरी फर्स्ट क्वेश्चन. आप अटेम्प्ट करो. पहला जो पार्ट आपको यहाँ बोल्ड में दिख रहा है, दैट इज गोइंग टू बी अ करेक्ट पार्ट एवरीवन. सो आइडियली पता है आपको क्या ढूंढना है यहाँ पे. तो जो बाकी 4 पार्ट्स हैं स्टूडेंट्स, उसमें से कोई एक पार्ट सही है, मतलब बाकी 3 पार्ट में एरर आपको मिलेगी. तो आप दोनों में से वॉट एवर स्ट्रैटेजी सूट्स यू, यू कैन गो अहेड विद दैट. इधर यू स्पॉट द एरर इन द 3 पार्ट्स और यू स्पॉट द पार्ट विच सीम्स ऑल राइट टू यू. ओके, चलिए. लेट्स स्टार्ट विद द सेंटेंस. द लेटेस्ट डेडली ब्रीच ऑफ द कैपिटल्स पेरीमीटर कुड डीले the gradually reopening of the building's grounds as the public just as lawmakers were eyeing a return to more normal security measures follow the January 6 insurrection. तो कुछ errors ना हमें पढ़ते हुए समझ में आ जाते हैं, where things seem a bit fishy. जैसे आप देखो, gradually reopening सही होगा या gradual reopening would be a better one. Yes, because we need an adjective there. We need an adjective in this sentence. क्यों? क्योंकि हमारे पास आगे आपको ये जो है ना noun के form में gerund दिख रहा है. तो पहली problem तो हमें B में दिख गई. ठीक है, तो B cannot be our right answer. दूसरी चीज़, ये as का इस्तेमाल क्यों होता है? When we are trying to talk about the reason of something, right? But do you think that are we talking about any kind of reason here? Public just as lawmakers were eyeing a return. No, there was no requirement at all yahan pe, right? To kya hona chahiye, bas hame sirf remove kar dena hai yahan pe. Yes, kya isko replace karke koi aur hame preposition ya conjunction ki zarurat hai?
लेट्स रीड द इंटायर सेंटेंस एवरीबडी, कि लेटेस्ट डेडली ब्रीच जो हुआ है कैपिटल के पेरीमीटर का, दैट कुड डिले ग्रेजुअल रीओपनिंग ऑफ बिल्डिंग्स ग्राउंड्स एज द पब्लिक जस्ट लॉ मेकर्स वर आइंग अ रिटर्न टू मोर नॉर्मल सिक्योरिटी मेजर्स फॉलो. अब देखो एक और गलती समझ में आ गई हमें, यहाँ से तो हमने एज हटा दिया और किस चीज़ की ज़रूरत लग नहीं रही है. और अब आ जाओ अपने पार्ट नंबर डी पर. डी में कोई दिक्कत लग रही है? लॉ मेकर्स वर आइंग अ रिटर्न टू, नो राइट, ये भी हमने हटा दिया. मोर नॉर्मल सिक्योरिटी रीजंस, सॉरी मेजर्स फॉलो द जनवरी 6 इंसरेक्शन. इस फॉलो यहाँ पे कुछ गड़बड़ लग रहा है. अगर टेंस की कंसिस्टेंसी बनाने चाहें हम लोग यहाँ पे, तो व्हाट शुड बी द राइट फॉर्म? फॉलोइंग. कैन वी से फॉलोइंग? यस, दैट शुड बी द राइट वन हियर. तो आई होप, ओके, आई थिंक आई मिसरिप्रेजेंटेटेड मिसरिप्रेजेंट पार्ट नंबर सी. एक्चुअली बी वाले एज को हमको हटाना था, राइट? हाँ जी, हाँ जी. सो ये वाले पार्ट हमने हटा दिया. डी में हमें कोई एरर नहीं मिला, ई में हमें एरर मिल गया, राइट, फॉलो वाला पार्ट. सो द राइट आंसर इज एक्चुअली गोइंग विथ ऑप्शन नंबर सी, जो डी के बारे में बात कर रहा है. लेट्स अटेम्प्ट द सेकेंड क्वेश्चन इन अ सिमिलर मैनर एवरीबडी. सेकेंड क्वेश्चन इन अ सिमिलर मैनर, लेट्स ट्राई. ब्रिटेन्स मेडिसिन रेगुलेटर आर अर्जिंग पीपल टू कंटिन्यू टेकिंग एस्ट्राजेनेका कोरोना वायरस वैक्सीन डिस्पाइट रिवीलिंग दिस 7 पीपल इन द यूके हैव डाइड इन रेयर ब्लड क्लॉट्स आफ्टर गेटिंग द जैब. सो ए वाला इट वॉज वेरी इजी टू फिगर आउट, राइट एवरीवन, कि रेगुलेटर है सिंगुलर सब्जेक्ट, देन वी हैव टू पुट सिंगुलर वर्ब. ओके, एनी अदर थिंग? यस, ये जो कुछ अटपटा लग रहा है पढ़ने में, यस, दिस इज समथिंग रॉन्ग. वॉट शुड बी पुट हियर? दिस, भाई उन्होंने रिवील किया, राइट? सो डिस्पाइट रिवीलिंग दैट, दैट आप यूज करते हो कोई भी बात स्टेट करने के लिए. वेन एवर वी आर स्टेटिंग समथिंग वी यूज दैट. तो वी जस्ट हैव टू रिमूव दिस दिस हियर. ओके, और कुछ गड़बड़ लग रहा है? यस, सही सोच रहे हो अगर डी के बारे में सोच रहे हो. आपको यहाँ लिखा हुआ है कि ये जो लोग हैं 7 पीपल इन द यूके, दे हैव डाइड इन रेयर ब्लड क्लॉट्स, या उसके द्वारा मारे गए. दे हैव डाइड फ्रॉम रेयर ब्लड क्लॉट्स एवरीवन, राइट? सो इन का यूसेज गलत है, डाइड फ्रॉम विल बी अ बेटर यूसेज. क्लियर? तो आई थिंक आंसर बिल्कुल क्लियर जा रहा है. ए सी डी में एरर है, मतलब बी वॉज द ओनली करेक्ट पार्ट, राइट? ओके, तो ये वन पार्ट में एरर निकालने से तो थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन आपके बना सकते हैं एग्जामिनर इस तरीके से, राइट एवरीबडी? बट गुड थिंग इज दैट यू डोंट हैव टू डू और मग अप एनी अदर रूल्स एंड रेगुलेशंस. जो आप एरर स्पॉटिंग के लिए जो स्ट्रैटेजी अपनाते हो, वही आपको एरर फ्री पार्ट निकालने के लिए भी अपनाना पड़ेगा. लेट्स ट्राई क्वेश्चन नंबर 3. The last time India's 7-day average of daily cases was the highest in the world was for October 19 last year, before a massive surge in cases make the US the world's leading coronavirus hotspot. Lot of things here seems out of the place. The last times India's 7-day average, something seems wrong here. Last times का कोई meaning नहीं निकल रहा student. Let's remove that S. अब आप देख लो, अब sentence ठीक लगेगी. The last time India's 7-day average of daily cases was the highest in the world. Okay. अब एक बात बताओ, dates के लिए कौन सा preposition हम use करते हैं? I hope everyone is aware of that. Yes, you're thinking right, on October 19. It is completely specified a date.
तो ए में एरर निकला, सी में एरर निकला, और कहाँ निकल रहा है? यस, सेंटेंस की कंसिस्टेंसी, यानी टेंस की कंसिस्टेंसी इज वेरी इंपॉर्टेंट. सो वी हैव वॉज हियर, वी हैव वॉज हियर, राइट? लेकिन ये वाला वर्ब सीम्स टू बी इन प्रेजेंट टेंस. बिल्कुल गलत है, बिकॉज वी आर टॉकिंग अबाउट अ पास्ट सिनेरियो. सो वी हैव टू मेक इट मेड. तो डी में भी एरर निकल गया. सो अगेन द आंसर इज गोइंग विथ ऑप्शन नंबर बी. आई होप यू ऑल आर क्लियर टिल हियर. लेट्स अटेम्प्ट नेक्स्ट क्वेश्चन एवरीबडी. ओके, आई थिंक दैट्स जस्ट अ रिपीटिशन. नो नो नो, लेट्स अटेम्प्ट दिस वन, नो प्रॉब्लम. द ऑयल मिनिस्ट्री विल सॉट टेन्स ऑफ थाउजेंड्स ऑफ डॉलर्स फ्रॉम वेदांतास कैन ऑयल एंड गैस आफ्टर द दिल्ली हाई कोर्ट हेल्ड दैट द फर्म वॉज लाइबल इन पे हायर प्रॉफिट शेयर ऑल्दो द गवर्नमेंट इन लियू ऑफ इट्स राजस्थान ऑयल एंड गैस ब्लॉक लाइसेंस बींग एक्सटेंडेड बियॉन्ड इनिशियल टर्म. सबसे पहली एरर आपको कहाँ मिल रही है? थिंक, इट इज वेरी इजी टू फिगर आउट. एक्चुअली देर वॉज नो नीड ऑफ यूजिंग दिस ऑल्दो इन द सेंटेंस इफ यू सी इट क्लियरली, राइट? आप सेंटेंस अगर पढ़ो तो इस ऑल्दो की कोई जरूरत ही नहीं है हमें. यहां पे हमने कहा कि दिल्ली हाई कोर्ट ने इल्ज़ाम लगाया, या लेट्स से उन्हें पकड़ा गया उस फर्म को, दैट वॉज लाइबल इन पे हायर प्रॉफिट शेयर ऑल दो द गवर्नमेंट इन ल्यू ऑफ इट्स राजस्थान ऑयल. तो अगर ये उन्होंने पहले ही बोल दिया है तो हमें इस चीज़ को हटाकर अगर प्रिपोजिशन टू का इस्तेमाल करें तो क्लियर रहेगा. पे टू, राइट? सो पे हायर प्रॉफिट शेयर टू द गवर्नमेंट. तो अगर आप ध्यान से पढ़ो ना तो पे टू की रिक्वायरमेंट थी, ऑल दो की रिक्वायरमेंट नहीं थी यहाँ पे. सो डी में एरर निकल गया. चलिए आगे कहाँ मिल रहा है हमें? अगेन लाइबल इन पे सीम्स रॉन्ग. फर्म वॉज लाइबल टू, गाइज अगेन लाइबल इज ऑलवेज फॉलोड बाई अ प्रिपोजिशन टू. यहाँ पे भी गड़बड़ निकल गई. ठीक है, दोनों एरर बिल्कुल सेम तरीके से सॉल्व हो रहा था. उसके बाद उससे भी ईजी एरर, गाइज विल इज ऑलवेज फॉलोड बाई वर्ब का फर्स्ट फॉर्म. दैट मीन्स वर्ब का सही फॉर्म यहाँ पे क्या चाहिए था हमें? वी नीडेड सीक, सीक, सॉट, सॉट. सो येस, वी गॉट इट इन ए, वी गॉट इट इन सी, वी गॉट द एरर इन डी. सो आवर आंसर इज बेसिकली गोइंग विथ ई, येस, ऑप्शन नंबर डी. चलिए एक लास्ट क्वेश्चन और सॉल्व करते हैं स्टूडेंट्स. टेकिंग स्टर्न व्यूज ऑफ द एलिगेशंस made during a recent live session on Facebook and other social media platforms by an advocate who is representing the victim of the Sleaze CD case, the Bar Council has suspended him from immediate effect and issued a show cause notice by him. Guys, we always issue something to someone, right? तो सबसे पहले तो आपको ये समझ में आ जाना चाहिए कि ये जो बार काउंसिल है उन्होंने क्या किया, इश्यूड अ शो कॉज नोटिस टू हिम, है ना? तो ये तो ई में एरर निकल गया, टू लगाना चाहिए था. ओके, व्हाट अबाउट ऑप्शन नंबर ए, टेक स्टर्न व्यूज? आपको नहीं लग रहा सब्जेक्ट इज मिसिंग इफ वी आर स्टार्टिंग आवर सेंटेंस लाइक दैट? तो अगर आप सेंटेंस टेक से स्टार्ट करोगे तो वी नीड अ सब्जेक्ट, मतलब कुछ गड़बड़ है. सो इन ऑर्डर टू क्रिम लाइक मेक दिस अ मॉडिफाइंग फ्रेज, हमको इसको ing फॉर्म में करना पड़ेगा. अब देखो सेंटेंस ठीक लगेगा. टेकिंग स्टर्न व्यूज ऑफ द एलिगेशंस मेड,
Now the sentence seems correct here. Okay. इमीडिएट इफेक्ट से, मतलब कि बार काउंसिल ने उन्हें इमीडिएट इफेक्ट से सस्पेंड कर दिया गया. गाइस व्हाट इज द राइट प्रिपोजिशन वी नीड हियर? आपने कई सारे नोटिसेज में, न्यूज़पेपर में अगर किसी को कोई नोटिस इशू होती है तो आपने ज़रूर देखा होगा ये. येस यू आर थिंकिंग राइट, विथ इमीडिएट इफेक्ट. विथ इमीडिएट इफेक्ट हम ये पोस्ट उनको दे रहे हैं. येस सो ए डी एंड ई कंसिस्टेड ऑफ एरर्स. So our answer is going with C. मतलब C वो part था जिसमें error नहीं था. Right everyone? So this is something what I wanted you to take a look at. हो सकता है आप expect कर रहे हो exam में एक traditional type का spot the error question, but they might ask you error free part निकालने के लिए भी. So again the concepts are going to remain same everyone, but yes, the time which you are going to take in such questions will be a bit higher, right? As compared to the only part जहाँ पे आपको एक error निकालना होता था, ठीक है? Okay, if you have any doubt, guys and girls, with respect to these questions, feel free to ask in the comment section. बाकी मिलते हैं next session में with some again interesting questions to solve. आज के लिए इतना ही. Thank you everyone for being there. Bye bye and take care.